को विश्वास नहीं। कफ सिरप उपरे बहुत बड़ सन्देह एथिरे मिसिछि विषाक्त रसायन डीईजी एवं डीईजी हेउछि जेउथरे तयारी हुए रंग प्लास्टिक एवं ब्रेक ऑयल। ठीक शुणिचंदी ब्रेक ऑयल। ए कफ सिरप पई ए कफ सिरप पीकरी 9 जन शिशुंकर मृत्यु अभियोग होइछि एवं शिशु को कफ सिरप न देबाकू केंद्र सरकार ए परामर्श देइछंती कि 5 वर्ष पर्यंत शिशु को कफ सिरप न देबाकू कहा जाइछि एवं एई एडवाइजरी मध्य जारी करा जाइछि एवं तमिलनाडु समान कफ सिरप नमूना जांच को मिलवा तथ्य तमिलनाडु फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन जांच करिथिला एवं मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा एवं राजस्थान में अनेक शिशु मृत होइचंती एवं तमिलनाडु नमूना जांच पर ये तथ्य सामना करछि। अति सांघातिक तथ्य रही कि कफ सिरप उपरे भरोसा उठी जाइछि जो काश हेले ठंडा हेले छुआ मान को दिया जाए से कफ सिरप उपरे बड़ संदेह सृष्टि होइछि एवं कारण से कफ सिरप रे मिसुछि विषाक्त रसायन पदार्थ जहाको कि डीईजी कहा जाउछि एवं से डीईजी हेउछि जेउथरे रंग तयारी हुए प्लास्टिक तयारी हुए एवं ब्रेक ऑयल गाड़ी रे पड़िबा ब्रेक ऑयल तयारी हुए। चित्र आपण देखि पारथुए ये डीईजी सब मिसुछि कफ सिरप रे जोटा कि आम शिशु माने पिउछन एवं पीबारे बड़ कथा होइछि 9 जन शिशुंकर मृत्यु होइतो अभियोग होइछि। तो ये तमिलनाडु केस किंतु पूरा देश ऊपर ये परामर्श एडवाइजरी जारी करा जाइछि कि 5 वर्ष पर्यंत शिशु को कफ सिरप न देबाकू एडवाइजरी जारी करा जाइछि एवं तमिलनाडु समान कफ सिरप नमूना जांच रो तथ्य मिलिथिला एवं तमिलनाडु फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन जो रही तार जो जांच करा जाइथिला सेथुरु ये बड़ तथ्य सामना को आछि जो भाव में मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा राजस्थान में भी अनेक शिशु का मृत्यु होइछि। तो तमिलनाडु ये चित्र आपण देखि पारथु जो कफ सिरप गुडी को आम छोट छोट छुआ को दिया जाई थाए सेमानकर जो कफ सिरप तयारी होउछि से कफ सिरप रे डीईजी मिसुछि जहा कि रंग तयारी हुए प्लास्टिक तयारी हुए एवं ब्रेक ऑयल भलिया पदार्थ तयारी हेबार जो आम कहबा इंग्रेडिएंट्स मिसी थाए ताहा मध्य कफ सिरप रे मिसुछि। तो ठंडा ज्वर तो अलग कथा ताकर ठंडा ज्वर पारे छोट छोट शिशु माने मृत्युवरण करुछन जोटा कि बड़ कथा होउछि ए जगह एवं ये तथ्य सामना को आसिया पर तमिलनाडु रे जांच पर तथ्य सामना को आछि। तो कफ सिरप को विश्वास नहीं बोली कहा जाउछि एवं बड़ एडवाइजरी जारी करछि सेंट्रल गवर्नमेंट तरफ रु एवं ये जो डीईजी रही से डीईजी मिसुछि जहा को पीकी 9 जनकर एवं मृत्यु होइछि। अधिक आलोचना पे आम सहित वरिष्ठ सहयोगी विक्रम कश्यप परिजा जोड़ी होइछन। विक्रम कौन रही पूरा घटना देखंतु ए जो घटना जेतबेले घटिला याकु नेकि सारा देश रे हइचई हिची एवं ए हइचई एइथिपई हिची जे मध्य प्रदेश रे 9 जन पिला प्राण हरैबा राजस्थान में 2 जन पिला प्राण हरैबा एवं या परे से जो सैंपल बा से कंपनी रो मेडिसिन को तमिलनाडु रे बंद करा जिबा ये गोटे बहुत बड़ घटना थिला एवं या परे जेतबेले मध्य प्रदेश रो छिंदवाड़ा घटना को लेकरी मध्य प्रदेश रो राजनीति बा मध्य प्रदेश रो विभिन्न प्रकार परिस्थिति अशांत होबाक लागिला सरकार या विरोध रे गोटे जांच रो निर्देश देले एवं जेतबेले मध्य प्रदेश रो ड्रग्स कंट्रोलर अथॉरिटी जेतबेले यार जांच कले सेतबेले से जो नमूना संग्रह करते ता भितर 3टा नमूना रो परीक्षा सरला परे जणा पड़ा जे एथिरे किछि नाही किंतु साइमल्टेनियसली मध्य प्रदेश रो जो संपृक्त संस्था तमिलनाडु जो एफडीए रही संस्था बा फूड एंड ड्रग्स अथॉरिटी रही तांको अनुरोध कले जे सेमाने किभली भाव में यही कंपनी रो मेडिसिन को जांच करंतु एवं जेतबेले जांच हला जना पड़िला जे एथिरे डीईजी नामक जो पदार्थ रही ताहा आवश्यक मात्रा ठारू अधिक रही एवं पाखापाखि 48% रु अधिक रही 48.6% जोटा कि अति डेंजरस एवं ये डीईजीटा कौन मुझे कहवाई चाहूँगी ये हूँ डाई एथिलीन ग्लिसरीन बा जहाँ को आम कहूचे जे जो डाई एथिलीन ग्लिसरीन बोली जहाँ को कहूचे यार व्यवहार आमर जो पेंट बा रंग जो थाए बा प्लास्टिक तैयारी किंबा आपणकर यही प्रकार जिनिस तैयारी रे व्यवहार होता है तेणु यार गोटे निर्दिष्ट मात्रा रे अति स्वल्प परिमाण रे मेडिसिन रे यूज अच्छी अनुमति अच्छी किंतु तार परिमाण जितेबाला अधिक हो जाए ताहा पिला मानक लगी घातक होता है से जितेबाला एते परिमाणर अधिक मात्रा रे डीईजी थिबा जना पड़ा से कफ सिरप रे संपृक्त जेते स्टॉक थिला ताको सब जबत कर दिया जायछि आ मेडिसिन कंपनी को लाइसेंस बातिल कर दैछि तेणु ये गोटे बड़ धरणर गोटे घटना जहाँ को लेकर बर्तमान सारा देशर होइछि कारण छोट पिला साधारणतः टिके काश कि ठंडा हेले माँ माने दुकान रू किणिकी कफ सिरप टे दे था एपाई डाक्तर पाखु जाई न
এবং এই কফ সিরপ কেবল ছোট পিলা নুহে পিলা ঠারু বড় পর্যন্ত সমস্তে ব্যবহার করতে বর্তমান ইয়া দ্বারা এভাবে বিষাক্ত পরিমাণ মিলিবারু কফ সিরপরে বিক্রম এবে जो माने दर्शक माने मध्ये देखुछन आपण बड़ कथा होचन कि छोटरू बड़ जाय कफ सिरप को व्यवहार करथांती किंतु एबे ओडिसा रे जो दर्शक हमको एबे देखुछन ओडिसा रे याकू नै कि बा एमती सप्लाई ओडिसा रे होची कि बा गवर्नमेंट तरफ ओडिसा रे मध्ये किछि एडवाइजरी जारी करा जायछि कि बा किछि टनाघना करा जाउछि कि जांच करा जाउछि कि देखो এটা কেবল ওড়িশা নুহে সারা দেশরে বর্তমান কেন্দ্র সরকারଙ୍କର जो स्वास्थ्य मंत्रालय রহিছি গতকালি সে গোটে আডভাইজরি জারি করছন্তি এবং এথিরে স্পষ্ট ভাবে কুয়া যাইছি যে 2 বর্ষর তলকু যেতে শিশু রহিলে তাଙ୍କୁ কৌনসি প্রকার কফ সিরপ দিয়ন্তু ନାହିଁ এবং দ্বিতীয় কথা কইছন্তি যে 5 বর্ষরু কম বয়সর শিশুଙ୍କୁ যদি কৌনসি কফ সিরপ দেউছন্তি আপন সতর্কতার সহিত দিয়ন্তু এবং এ সম্পর্করে ডাক্তারଙ୍କର প্রেসক্রিপশন সহিত बहुत जांच पड़ताल करने पर ही आवश्यक निहाती आवश्यक थिले दियंतु नहले दियंतु नाही तेणु मोटामोटी भाव में सारा देश पर ये नियम लागू रही प्रश्न थिला कि एई कफ सिरप ओडिशा को सप्लाई हेछि कि एई जो देखो ये जो ब्रांड रो कंपनी रो जो कफ सिरप रही ये ओडिशा मार्केट रे हुए तो मिल थाई पारे से नै कि वर्तमान कोनोसी तथ्य अवेलेबल नाही किंतु जो तमिलनाडु जोठी ए कंपनी रे कफ सिरप प्रस्तुत कर दउथिला बा जहा स्टॉक थिला ताकू वर्तमान जबत कर दिया जायछि किंतु जो गुडी को पूर्वरु सप्लाई हे जायछि से ओडिशा को आस्ते पारे से पश्चिम बंग को आस्ते पारे मध्य प्रदेश को आस्ते पारे राजस्थान को आस्ते पारे दिल्ली को आस्ते पारे पूरा भारत को आस्ते पारे तेणु निहाती भाव में यही जो संपृक्त कंपनी जो कफ सिरप रही याकू वर्तमान सरकार जांच करने दरकार कोठी कोठी कहा पाखरे स्टॉक अच्छी से स्टॉक रे केते परिमाण रे डीजी रही इजी रही तेणु ताकू वर्तमान जांच होबार आवश्यकता रही जितेबाला ये कफ सिरप पूरा मार्केट रे अवेलेबल रही मार्केट रो अपसारण है कि नहीं से नहीं कि तथ्य नबार आवश्यकता रही तेणु वर्तमान ये गोटे बड़ चिंतार विषय होती जे कफ सिरप रे एते परिमाण विषाक्त मात्रा डीजी मिलवा गोटे समस्त प्रति गोटे सतर्क घंटी ये गोटे निश्चित भाव में कहीपर सन्देह सृष्टि हो कफ सिरप विष मिश्रित आम कहीपर बहुत बहुत धन्यवाद विक्रम आप सविशेष सूचना।